दोस्तों, ये आदमी इन बच्चों को लेकर जा रहा था, तभी ये लड़का इस बच्चे को किडनैप कर लेता है। तब ये आदमी देखता है कि एक बच्चा गायब है और यहाँ ये बच्चा रोने लगता है। तब उसका साथी कहता है कि अबे बच्चे को चुप करा नहीं तो हम पकड़े जाएंगे। तो ये कहता है कि ये चुप नहीं हो रहा, जल्दी यहाँ से चलो। तब ये आदमी इनके पास जाता है और कहता है कि भाई साहब, क्या आपने एक छोटा बच्चा देखा है? उसके पास एक काला बैग था। तो ये कहता है कि नहीं भाई साहब, हमने कोई बच्चा नहीं देखा। ये बोल के जाने लगते हैं कि तभी ये कूलर में से बच्चे की आवाज सुन लेता है और इस गाड़ी के पीछे भागने लगता है, लेकिन गाड़ी वाला स्पीड बढ़ा देता है और भाग जाता है। तब ये आदमी कहता है कि अब मैं मालिक को क्या जवाब दूंगा। और यहाँ ये किडनैपर बच्चे को लेकर चले आते हैं और कहता है कि आज हमने जान पे खेल कर ये बच्चा किडनैप किया है, आज मालिक से ज्यादा पैसे लेंगे। तो ये कहता है कि ठीक है चलो, और मालिक के पास चले आते हैं और पैसा के बारे में बात करता है कि तभी ये आदमी भी यहाँ चला आता है और अपने मालिक से बोलता है कि मालिक, इन दोनों ने आपके बेटे को किडनैप कर लिया है। लेकिन अब मालिक ने जो किया, जिसे देखने से पहले हर हर महादेव का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तब ये कहता है कि मालिक, हमें